भाई कितनी ज्यादा रिक्स लेते हैं ये हमारे ऑपरेटर भाई। किस तरीके से इसको सिंगल चेन पर इस गड्ढे को पार किया है भाई ने। और ये देखो अपनी मशीन खड़ी हुई है बाहर। ये खड़ी हुई है अपनी जेसीबी। लाइक कर देना भाई वीडियो को सभी ऑपरेटर और ड्राइवर भाई। और कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना भाई। बहुत ही ज्यादा रिक्स लेते हैं भाई। इस तरीके का काम मत किया करो भाई। अगर नली वगैरह फूटी या कोई भी पाइप वगैरह लीकेज हुआ तो मशीन डायरेक्ट गड्ढे के अंदर गिरेगी। मगर फिर भी देखो भाई ने किस तरीके से इस मशीन को उस साइड निकाल दिया। मगर भाई इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था इसे निकालने के लिए। तो लाइक शेयर कमेंट